हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल वुडोफा। दिस इज योर होस्ट एंड दोस्त शशांक जैन। आज मेरे साथ एक बहुत ही स्पेशल गेस्ट हैं, मिस्टर विकास जैन फ्रॉम जैन मार्बल सेंटर। हाय विकास। हाय शशांक, हाउ आर यू? वेरी गुड, प्लेजर मीटिंग यू। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग ऑन बोर्ड। सो आज मैं विकास को लेकर आया उनके बहुत ही बिजी शेड्यूल में से इटालियन मार्बल को रिव्यू करने के लिए। आज हम दोनों मिलकर आपको इतनी सारी चीजें इटालियन के मार्बल के बारे में बताने वाले हैं जो आपने कभी कहीं नहीं सुनी होगी। विकास, I am very much excited because see, this is not marble anymore. This is the beauty. This is the beauty which enhances the houses. So we will talk about Italian marble, imported marble, what are the varieties, what kind of material it is, and where we are procuring, how is the process, everything from A to Z. Everything will be, we will share you with everyone. थैंक यू सो मच। सो गाइज, जस्ट टू एड ऑन, विकास एक बहुत बड़ा नाम है, जैन मार्बल एक बहुत बड़ा नाम है इंडस्ट्री के अंदर। और अगर आप दिल्ली एनसीआर में हैं तो आप विकास के बारे में ज़रूर जानेंगे और जैन मार्बल सेंटर को ज़रूर जानते होंगे, क्योंकि thank you so much, ये इतना बड़ा स्टॉक है इनके पास मार्बल का। तो कभी भी मैं अपने क्लाइंट्स को यहाँ लेके आता हूँ तो हमें कभी भी कोई चीज़ की कमी लगती ही नहीं है। तो आज वो सारी बात हम करने वाले हैं आपसे वेरियस वीडियोस के थ्रू, एंड आई एम वेरी श्योर विकास विल बी सो हेल्पफुल और बहुत अच्छे से बताएंगे। बिल्कुल बिल्कुल। सो विकास, मेरा पहला क्वेश्चन है कि इटालियन मार्बल होता क्या है? देखिए, इटालियन मार्बल इट इज अगेन अ वेरी नेचुरल मटेरियल। जैसे इंडिया से निकलता था वही चीज़ इटली में निकलती है। अब क्या हुआ कि पिछले अगर हम 70 ईयर्स का अगर बैकग्राउंड देखें तो टिल 2000 जो इंडियन मटेरियल आते थे those were fantastic material, uniform material, everything was perfect. But after 2000, because this is natural beauty, natural material, so हर चीज की एक limitation है. Correct. Because it is natural, we are mining it, it is a natural process. Natural process. जब block निकलता है, when we mine it, so Indian material में variation आने लगा. Okay. So everybody, because I am into this business since last 20 years, but my father, those guys are from 70s. 70s, 50 years, 50 my god, years 50 years of legacy we are talking about. So aaj marble trade to hum zarur baat kar sakte hain. Marble is in my blood basically not red blood, it is moving marble, it marble is moving. I know, yeah. So in 2000, in the starting of 2000, it was a mess. Okay. Because natural marble mein variations bahut aane lage. Theek hai. So now my fathers and we have a meeting ki what we should do, because every, you know, we have to do something new. Correct. So we went to Italy, we saw their mining, we saw their process, and everything was absolute beautiful. Okay. Now what is the difference between Indian marble and imported marble? Imported marble mein jab hum Italy gaye to wo jo block ka jab hum usko process karte hain 100% uniform. Achha. First it is uniform. Okay, same color, same shade, color, same variation, same pattern. तब जो पैटर्न हमने सैंपल पीस में देख रहे हैं और जो हम एंड तक देख रहे हैं, इट इज ब्यूटीफुल, वंडरफुल। सेकेंडली, जो इटालियन मार्बल इंडिया में आया उसका जो मेन रीजन था बिकॉज ऑफ द कलर। ओके, द कलर्स आर सो ब्यूटीफुल, बेज कलर, पिंक कलर, रेड कलर, क्रीम कलर, एवरीथिंग इज ब्यूटीफुल, ग्रेस, यू नो, इट गोज ब्यूटीफुल विद द इंटीरियर, राइट? यू टॉक अबाउट फर्निशिंग, यू टॉक अबाउट anything, it goes beautiful, wonderful, and the quantities are available. Okay, variations are less. Secondly, the polish is so beautiful. Okay, it looks that when we lay the floor, you are absolutely, you can you know everything ki jab hum imported material ko lagate hain to it uska jo output nikal ke aata hai with the furniture, that is always awesome. wow. So guys, just main ek choti si cheez bataun aapko. सो जो अभी विकास बात कर रहे हैं कि इंडियन और इटालियन के बीच के डिफरेंस की, ये एब्सोल्युटली ट्रू है कि 2000 से पहले, सिंस 2000 और 1999 उसके तब काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंस इंडियन मार्बल की हुआ करती थी, चाहे वो मकराना स्टोन होता था या कटनी वाइट मार्बल, अंबाजी था वाइट मार्बल था, अंबाजी से वाइट से फिर एकदम कटनी पे आया, कटनी पे आया 95 to 2001, एवरीथिंग वाज रनिंग टुवर्ड्स कटनी एंड टुवर्ड्स वंडर मार्बल, करेक्ट? बट इट वैनिश्ड because you know the color was not very good, that polish is not very retaining. Then we start procuring from Italy material. So guys,
फॉर यू एंड फॉर विकास द सेकेंड क्वेश्चन इज इटालियन मार्बल तो हम समझ गए कि है क्या, मतलब ये इटली से आता है तो इसको इटालियन मार्बल बोलते हैं, या मे बी नॉन इंडियन मार्बल को भी इटालियन मार्बल बोलते हैं एक जनरल टर्म्स में. राइट नाउ व्हाट द सिनेरियो इज, बिकॉज जब 2000 में जब ये इंपोर्टेड मटेरियल इंडिया में आया, बिकॉज आर्किटेक्ट्स वर आल्सो नॉट अवेयर करेक्ट कि फ्रॉम व्हिच कंट्री इट इज कमिंग, सो एवरी यू नो ऑन ईच एंड एवरी माउथ इट वाज जस्ट टू बाय इटालियन मार्बल. इटालियन ओके, इट इज कमिंग ऑल फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड, बट द फेमस वर्जन इज एवरीबॉडी सेज बाय इटालियन मार्बल. बाय इटालियन मार्बल. Now Italy is the hub. Okay. Italy is the hub. From everywhere, from everybody, it is going to Italy. And then coming to. And then to coming to India. Wonderful. This is the. So maybe from other countries also they going to Italy and then coming back sometimes, to India. Sometimes. Basically, majorly of times. Okay. We are going to Spain also. We are going to Portugal also. Okay. We are going to Italy also. We are going to Turkey also. Various places. Various. So countries. Guys, just to let you know, Italian marble का मतलब है various imported marbles. तो आपको कोई भी कंफ्यूज करने की कोशिश करे मत होइएगा. पोर्चुगल, टर्की, स्पैनिश सब जगह से सामान आता है, सब जगह से मार्बल आता है. एज विकास हैज क्लियरली सेड कि वो इटली जाता है, इटली से फिर वो इंडिया आता है या कहीं और जाता है. तो इट डिपेंड्स, इट डिपेंड्स. नाउ द बेसिक थिंग इज कि व्हेन यू गाइस आर गोइंग टू परचेज द इंपोर्टेड मटेरियल, यू हैव टू अंडरस्टैंड वन थिंग, बिकॉज everybody, you know, small shopkeepers, big shopkeepers, everybody and everyone in India are selling imported material. Correct. But we have to think, we have to study what quality, what are the quality measures we have to take, we have to understand before buying it. So guys, ये बहुत ही important question है आप सब लोगों के लिए. Italian marble पूरी दुनिया में available है, दिल्ली के, NCR के, इंडिया के हर कोने में आपको मिल जाएगा. पर क्वालिटी मेजर्स क्या हैं जो अभी विकास बताने वाले हैं कि ये चीज़ों का ध्यान रखें बिफोर बाइंग इटालियन मार्बल. तो विकास क्या क्या क्वालिटी मेजर्स हैं इसमें, क्या होता है बेसिकली इंपोर्टेंट मटेरियल की जब हम बात कर रहे हैं या किसी भी मटेरियल की बात कर रहे हैं, किसी भी एक्स वाई जेड, ठीक है, लेट्स नॉट नेम इट, एनी कस्टमर, एनी क्लाइंट, एनी आर्किटेक्ट व्हेन ही कम्स टू माय शॉप और टू एनीवन एल्स शॉप, ही इज ओनली सीइंग द सैंपल पीस, करेक्ट, व्हिच इज पॉलिश्ड. Correct. Now the what is the scenario or what the mindset we have to change is ki people think, first I told you, right, it is almost uniform. Uniform, yeah. But guys, imported marble shopkeepers, industrialists are taking advantage of that word. Achha. How they are taking advantage? That this is imported material. Theek hai. But there are some limitations in this. Okay. Limitation is what kind? That there are certain kinds of cracks because it is a little fragile material. Okay. Everybody knows in the industry that this is a little fragile material. So we have to understand that how we should purchase, that the fragility should be less and the quality which you are buying should be absolute best. Best, okay. What we should keep in mind after, you know, after two pieces of sample piece, everybody does is the blind filling. Either we call it blind filling or you say it semi-blind, okay. That is the scenario where you can be cheated. So guys, ये बहुत important है, आप ध्यान रखें. So what Vikas is talking about is, उस marble को pre-polish आप front face पे देखते हैं, पर उसके पीछे पूरी थप्पी होती है. आप अभी हम एक और video बनाएंगे जिसके अंदर हम आपको details of that thappies and types of marble भी बताएंगे, पर इस video के लिए आपको बता रहा हूँ. पहला प्री पॉलिश्ड है, उसके बाद सारा कुछ ब्लाइंड है. लोग ब्लाइंड कर देते हैं या उसके ऊपर सेमी ब्लाइंड की फिलिंग कर देते हैं जिससे उसके रेशे नहीं दिखते या क्रैक नहीं दिखते, क्रैक्स नहीं दिखते, नेचुरल वेरिएशंस. देखिए नेचुरल मटेरियल है, इट्स अ नेचुरल ब्यूटी, वी आर नॉट प्रोड्यूसिंग इट, इट इज नेचुरल. सो समटाइम्स ब्लैक स्पॉट्स कम्स, ओके, समटाइम्स क्रैक्स कम्स. सो पीपल, व्हाट पीपल डू, इट सेमी ब्लाइंड फिलिंग कर देते हैं. तो हमें उससे बचना है. व्हाट आवर यूएसपी इज कि हमारे जितने भी स्लैब्स हैं, that is 100% transparent. Very good. In normal language you can understand, it is 100% laminated, where you can see each and every slab, each and every vein. Imported material में एक और श्राप बोल सकते हैं. Okay. कि जो सबसे खराब पत्थर है, वो लॉबी में आएगा. अच्छा. या वो नियर एंट्रेंस आएगा. Okay. You go in any five star. Okay. You go in any good house, you know. Usually, जो सबसे खराब पत्थर है वो आगे एंट्रेंस में आगे नजर आएगा. So guys, ये हम सबसे ज्यादा अवॉइड करने की कोशिश करते हैं. हाँ. और विकास कह रहे हैं वो सबसे ज्यादा हो जाता है. हो जाता है, ये होता ही है. मैंने 100 घर देखे हैं
तो 100 घरों में आई थिंक 90 घर में ये प्रॉब्लम है कि ये सबसे बेकार पत्थर ही आ जाता है। उस चीज से बचने के लिए कि भाई देखिए हमने भी क्योंकि वी आर इनटू दिस बिजनेस सो वी हैव टू अंडरस्टैंड कि जो क्लाइंट है क्लाइंट शुड बी सेटिस्फाइड। क्लाइंट इज ऑलवेज सेटिस्फाइड जब उसका ले प्रॉपरली होता है, उसकी फिगर्स नॉर्मल पैच होती है, उसकी पॉलिश अच्छी आती है, वो 100% यूनिफॉर्म होता है, उसके साथ कोई चीटिंग नहीं होती, देन ओनली ही सेटिस्फाइड। तो वो सेटिस्फेक्शन करने उसको सेटिस्फाई करने के लिए वी हैव कम विद द 100% लैमिनेटेड स्लैब। नाउ वी हैव कम विद अ न्यू टेक्नोलॉजी विच इज कॉल्ड SSP। ओके, सो SSP में क्या होता है कि वी आर इंक्रीजिंग द स्ट्रेंथ ऑफ एवरी मटेरियल। अब कैसे करते हैं वो मैं आपको समझाता हूँ। जैसे कि हम हर स्लैब को 90 डिग्री पे हीट करते हैं, ठीक है। 90 डिग्री पे हमने हमारी फैक्ट्री है जैन मार्बल सेंटर किशनगढ़ में, तो वहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं कि एक बोर्ड प्लांट लगाया हुआ है, हर स्लैब को 90 डिग्री पे हीट करते हैं। 90 डिग्री पे जब हम हीट करते हैं तो उसके पोर्स खुल जाते हैं ठीक है, माइक्रोस्कोपिक लेवल पे। वो कैसे खुलते हैं वो आपको समझाता हूँ। जैसे कि अभी हम नॉर्मल खड़े हैं तो किसी भी पोर में से पसीना नहीं आता, नहीं यार बंद है, बंद है सब। लेकिन जब हम रनिंग करते हैं या ट्रेडमिल पे जाते हैं रनिंग करने के लिए, स्वेट आने लगता है। इट इज सेम विद द नेचुरल मार्बल कि जब हम उसको 90 डिग्री पे 85 डिग्री पे जब हम हीट करते हैं तो उसके माइक्रोस्कोपिक लेवल पे पिन होल्स खुलते हैं। ओके, व्हिच आर नॉट विजिबल। ओके, व्हिच आर नॉट विजिबल एट ऑल। अच्छा, इट इज नॉट विजिबल। स्लैब में कोई विजिबिलिटी नहीं है? नो, स्लैब में कोई विजिबिलिटी नहीं है। उस 90 डिग्री पे हीट करने का मतलब ये होता है कि जब इतना गर्म हो जाता है स्लैब तो हम उसके ऊपर एक तो इपॉक्सी डाल रहे हैं, ठीक है, जिससे कि जो स्लैब होता है वो 100% लैमिनेट हो जाता है। बिल्कुल ठीक है। साथ में हम उसके साथ एक और मटेरियल डाल रहे हैं जिसमें उसकी जो स्ट्रेंथ है वो बढ़ जाती है, ठीक है। अब उसके लिए एक आम कस्टमर को क्या फ़ायदा, उसके लिए बेनिफिट ये है कि फॉर एग्जांपल आपने एक मटेरियल मेरे से लिया, इरिस्पेक्टिव ऑफ द प्राइस, वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट द प्राइस राइट नाउ, ठीक है। एक मटेरियल आपने मेरे से लिया, वही सेम क्वालिटी का मटेरियल आपने XYZ किसी और से लिया, तो हमारे मटेरियल पे कुछ शाइन ज़्यादा है। ओके, दूसरा हमारे मटेरियल पे शाइन ज़्यादा रिटेन करेगी पॉलिश करने के बाद भी, वो करने के बाद। दिस इज व्हाट वी कॉल दिस SSP। ओके, सो गाइस ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर है जो अभी विकास ने बताया कि जो हम क्वालिटी चेक करने की बात कर रहे थे कि क्वालिटी चेक करने के लिए क्या करना चाहिए, तो इन्होंने एक और टेक्नोलॉजी यूज़ करी, अपनी स्लैब को इंक्रीज करी अच्छा करने के लिए, बाद में प्री पॉलिशिंग के बाद, पॉलिशिंग के बाद, फाइनलाइजेशन के बाद वो और अच्छी स्लैब दिख रही है बिकॉज इनकी ये SSP टेक्नोलॉजी वहाँ पर इन्होंने यूज़ करी है। वंडरफुल। सो विकास, अब क्वालिटी के बारे में हमने बात कर ली, तो अब थिकनेस के बारे में बात कर लें। तो अब देर आर सर्टेन टाइप्स ऑफ थिकनेस, व्हाट वी आर डूइंग इज 1 is 18 mm, ठीक है, सेकंड इज 16 mm, ठीक है, देर आर ओनली 2 थिकनेस व्हिच वी आर यूजिंग। ओके, अदरवाइज अगर आप मार्केट में देखेंगे तो ऑल आर मैक्सिमम दे आर सेलिंग इज 15 mm। ओके, इवन 14 mm, 14 mm, माय गॉड, 14 mm तक वो लोग बेच रहे हैं। हम लोग 16 और जो थोड़ा इन्फीरियर है, इन्फीरियर इन द सेंस जो कि मटेरियल 200, 220, 250, 270 तक अफोर्डेबल रेंज में है, अफोर्डेबल रेंज में है, दैट वी आर प्रोसेसिंग इन 16 mm। ओके, एंड अदरवाइज ऑल इज 18 mm, 18 mm। ओके, सो गाइस ये भी एक इंपॉर्टेंट पैरामीटर है, थिकनेस, स्लैब की थिकनेस बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे ड्यूरेबिलिटी का भी फर्क पड़ता है कि अभी विकास डिटेल में उसे बताएंगे कि अगर 14 mm की थिकनेस वाला पत्थर अगर आपने यूज किया तो मैं बोलूंगा मत लगाइए, इटालियन लगाने का कोई फायदा नहीं, वो फट जाएगा। बिल्कुल। सो विकास, अब 16 और 18 में ओवरऑल ड्यूरेबिलिटी का कितना फर्क? देखिए ड्यूरेबिलिटी का बहुत ज़्यादा कोई मेजर वेरिएशन नहीं है। 16 और 18 हम क्यों कर रहे हैं कि जो आर्किटेक्ट जो प्रीमियम साइट्स हैं उसमें वो लोग मांगते हैं कि हमारे को थिकनेस ज़्यादा चाहिए, ठीक है, तो इसलिए हमने उस मटेरियल की थिकनेस बढ़ाई है, क्योंकि हम लोग हर मटेरियल को लेमिनेट कर रहे हैं, हर मटेरियल को 90 डिग्री पे हीट करके प्लांट में वैक्यूम कर रहे हैं। तो आप हमसे 16 mm लीजिए या 18 mm लीजिए, ओके, तो क्वालिटी बराबर है, ऑलमोस्ट बराबर। वंडरफुल। सो गाइस 16 mm लें या 18 mm लें, क्वालिटी ऑलमोस्ट बराबर है, ड्यूरेबिलिटी में बहुत ज़्यादा फर्क नहीं है, तो आप उससे बिल्कुल बेफिक्र रहें। लोगों के दिमाग में होता है कि अगर मैं थिकनेस कम ली है तो टूट जाएगा, थिकनेस कम ली है तो खराब हो जाएगा, पर ये डेफिनेट है कि 16 से नीचे मत जाएं, 12, 13, 14, 15 पे मत जाएं, 16 या 16 प्लस के ही बारे में बात करें। दूसरा इसमें सबसे जो इम्पोर्टेंट काम है, सबसे जो मोस्ट इम्पोर्टेंट है कि जहाँ से भी आप परचेज करें, ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप मेरे से परचेज करें, कहीं से भी आप परचेज करें, ओनली परचेज प्लांट इपॉक्सी ट्रांसपेरेंट स्लैब्स। Wonderful. This is the only and only thing which you have to consider. अगर आप ब्लाइंड फिलिंग का मटेरियल लेते हैं या सेमी ब्लाइंड का फिलिंग मटेरियल लेते हैं, आपको लगने के बाद आफ्टर पॉलिशिंग 100 क्या 1001% प्रॉब्लम आएंगे। माई गॉड।
So guys, listen to this. So as per our, like, we both are saying, being a architect and designer and running a design firm myself, so I believe ki ek quality product lena chahiye, kyunki aap itna paisa kharch kar rahe hain talent marble pe, kuch paisa bachane ke liye aapko uski quality degrade nahi karni chahiye. And second is blind ya semi blind patthar bilkul mat lijiye. और कोई आपको बेच रहा है तो उसको बोले मुझे ट्रांसपेरेंट करके दीजिए, आप अदरवाइज उसके अंदर जरूर से स्पॉट्स मिलेंगे, क्रैक्स ज्यादा मिलेंगे, पीछे का जब आप फाइबर हटाएंगे तो वो टूट जाएगा, 100% टूट जाएगा. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स हैं और आज का वीडियो हम यहीं खत्म करते हैं. आई होप आपको हमारा वीडियो पसंद आया. अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करिए, लाइक जरूर करिए, विकास को खूब सारा बधाइयां दें और इनको बोलें कि सर हमारे लिए और पत्थर ज्यादा से ज्यादा लेके आए. एनी टाइम फॉर यू. थैंक यू विकास फॉर कमिंग. थैंक यू.